वेलकम किसान भाइयों, स्वागत है आज का आपका हमारे यूट्यूब चैनल में सैफी ट्रैक्टर्स। लो जी किसान भाइयों, 7250 में रोटर पंप आया है जी किसान भाइयों। बाकी इसकी रिपेयर हमारे यहाँ कम है और कम ही है इसकी रिपेयर, तो जिस वजह से किसान भाई को दिक्कत आ रही है, तो इसमें खड़ा पंप लगाया जाएगा। पूरी वीडियो जल्दी आपके सामने आएगी। पंप खोल दिया गया है, ट्रैक्टर आपके सामने खड़ा हुआ है जी। देखेंगे आप, पूरी ओरिजिनल फिटिंग के साथ पंप को लगाया जाएगा और ट्रैक्टर भी बढ़िया लोड लेगा। तो जो भी किसान भाई रोटर पंप से परेशान हो, वह खड़ा पंप ओरिजिनल कंडीशन में लगवा सकते हैं। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।